दोस्तों, यह लड़का अपनी गर्लफ्रेंड का बाल कैंची से काट देता है और कटे हुए बाल को एक ऐसी चीज बना देता है जो लड़की लास्ट में देखकर हैरान हो जाती है। पहले नंबर बाल को लाल रंग में भिगो देने के बाद स्टील के फॉर्म में डालने के बाद बाल को कैंची से बराबर काट लेता है और एक छोटी लकड़ी को कुछ इस तरीके से डिजाइन कर लेता है और उसके बाद लकड़ी के ऊपर नीचे पेंट कर लेता है और अपनी गर्लफ्रेंड के लिए मेकअप ब्रश बना देता है। अवर इसकी गर्लफ्रेंड मेकअप ब्रश देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाती है